आज आपको बताते हैं एक ऐसी शख्सियत के बारे में जो ना ब्रश और ना पेन का इस्तेमाल करते हैं, फिर भी कमाल की पेंटिंग बनाते हैं। और बनाते भी हैं पेंटिंग तो टाइपराइटर का इस्तेमाल करके। ऐसा दुनिया में कुछ लोग ही कर सकते हैं, इनमें इनका नाम भी शामिल है। और इनका नाम गुरुमूर्ति है, जो भारत के बेंगलुरु शहर में रहते हैं और पेशे से बैंकर थे, जहाँ ये टाइपराइटर का प्रयोग करते थे। एक दिन टाइपराइटर को देखते हुए उन्हें एक नया प्रयोग सूझा कि क्यों ना टाइपराइटर का प्रयोग करके एक ऐसी आर्ट वर्क बनाई जाए। उन्होंने इसका प्रयोग करके एक ऐसी आर्ट वर्क बनाई कि दुनिया इनकी आर्ट वर्क की मुरीद हो गई। इन्होंने प्रसिद्ध क्रिकेटर, राजनीतिज्ञ, ईश्वर, सिंगर, जाने किस किस की तस्वीर बनाई है। इतना ही नहीं, इनका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज है। थैंक यू। लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।